एक्स प्लस टू वाई प्लस सेवन इज इक्वल टू जीरो, और सेकेंड इक्वेशन गिवन है थ्री एक्स प्लस के वाई प्लस 21 इक्वल टू जीरो. दिस रिप्रेजेंट कोइंसिडेंट लाइन. When the value of k is 6, this represents coincident line. If this represents coincident lines, then the value of k is equal to 6. This is the assertion. Reason hai, a pair of linear equations are coincident if they have no solution. Coincident के लिए क्या कंडीशन होती है? Lines will be coincident means they will be having infinitely many solutions. Reason false हो गया. अब assertion check करो. One by three, one by three, one by three. तो a one upon a two equal to b one upon b two equal to c one upon c two. और this is the condition for infinitely many solutions, यानी कि coincident lines. ठीक है? Clear? भविन mask लगा लो. चलिए नेक्स्ट पे. नेक्स्ट क्वेश्चन है, assertion गिवन है हमें, सिस्टम ऑफ इक्वेशंस 2x प्लस 3y प्लस 5 इक्वल टू जीरो एंड 4x प्लस ky प्लस 7 इक्वल टू जीरो इज इनकंसिस्टेंट. सिस्टम ऑफ given this pair of linear equations is inconsistent when k is equal to 6, and the reason for this system of equations is inconsistent if a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 not equal to c1 upon c2. Reason true hai. इनकंसिस्टेंट का मतलब दैट इज हैविंग नो सॉल्यूशन. नो सॉल्यूशन मींस ए वन अपॉन ए टू इक्वल टू बी वन अपॉन बी टू नॉट इक्वल टू सी वन अपॉन सी टू. अब ऊपर देखो क्या गिवन है. लाइन्स विल बी द सिस्टम विल बी इनकंसिस्टेंट वेन के इज इक्वल टू सिक्स. के की वैल्यू यहां मैंने 6 रिप्लेस की. ठीक है, अब ये क्या आया 2 बाय 4, यानी कि ए वन अपॉन ए टू आ गया 1 बाय 2. दिस इज 3 बाय 6 यानी कि 1 बाय 2. दिस इज 5 बाय 7. This is not equal to satisfy हो रही है. Assertion भी true है, reason भी true है, and reason is the correct explanation of the assertion. तो option A will be your answer. क्या consistent? हाँ, जिसमें भी solution है, parallel नहीं है, coincident and unique solution intersecting. जहां पे भी सॉल्यूशन है मतलब कंसिस्टेंट है, सॉल्यूशन नहीं है मतलब इनकंसिस्टेंट है. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन. सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस आर इनकंसिस्टेंट. इक्वेशंस गिवन है और एसर्शन गिवन है दैट द गिवन सिस्टम इज इनकंसिस्टेंट. 2x प्लस 4y इज इक्वल टू 10, ये स्टेटमेंट गिवन है हमें. 3x प्लस 6y इज इक्वल टू 12. Reason, a pair of linear equations which has no solution is called an inconsistent pair of linear equations. A pair of linear equations which has no solution is called an inconsistent pair. True hai ye reason. Ab assertion check karo if it is true or false. Inconsistent means no solution. No solution means a1 upon a2 equal to b1 upon b2 not equal to c1 upon c2. Ye 12 likha hua hai. अब इसको चेक करो. दिस इज ए वन अपॉन ए टू 2 बाई 3, बी वन अपॉन बी टू 4 बाई 6 यानी कि 2 बाई 3, दिस इज 5 बाई. ठीक है, हाँ जी 6 है बच्चे, ये 6 है, 4 बाई 6 यानी कि 2 बाई 3. अब आ गया ए वन अपॉन ए टू इक्वल टू बी वन अपॉन बी टू नॉट इक्वल टू सी वन अपॉन सी. तो है इनकंसिस्टेंट थी, तो assertion भी true है, reason भी true है, and reason is the correct explanation of A. Now the next question. किसका? इस वाले question का. A pair of linear equations
a pair of linear equations which has no solution is called an inconsistent pair of linear equations. Next assertion hai hamare paas. 3x minus y minus 5 equal to 0. Second, 6x minus 2y minus k equal to 0. This has no solution if k is equal to 10. Assertion check karo pehle, fir reason dekho. Pair of linear equation has no solution if a1 upon a2 equal to b1 upon b2 equal not equal to c1 upon c2. अब उसने क्या कहा k इक्वल टू 10, ये मैंने रिप्लेस कर दिया. असर्शन चेक कर रहे हैं कि इट इज ट्रू और फॉल्स. अब 3 बाय 6 a1 अपॉन a2 इज 3 बाय 6 यानी कि 1 बाय 2. दिस इज माइनस 1 अपॉन माइनस 2 दैट इज अगेन 1 बाय 2. दिस इज माइनस 5 अपॉन माइनस 10 दैट इज अगेन 1 बाय 2. तो k इज इक्वल टू 10 के लिए a1 अपॉन a2 इक्वल टू b1 अपॉन b2 इक्वल टू c1 अपॉन c2 यानी कि it is having infinite solution. So assertion kya hai? False hai. Reason, a1 upon a2 equal to b1 upon b2 not equal to c1 upon c2 for no solution. Reason correct hai. Assertion. So option. Reason correct hai. Assertion false hai. Statement false hai. Aur reason correct hai. So option D will be your answer. ठीक है, वो चलो आपके पास ऊपर गिवन होगा तो आपको कंफ्यूजन नहीं होगी. अब नेक्स्ट है, ग्राफिकली द पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस 2x माइनस y माइनस 5 इक्वल टू 0 एंड x माइनस y माइनस 3 इक्वल टू 0 ग्राफिकली दीज रिप्रेजेंट इंटरसेक्टिंग लाइंस. तो अब यहाँ पे इंटरसेक्टिंग लाइंस, तो क्योंकि एमसीक्यूज है तो आप डायरेक्ट भी इसको चेक कर सकते हो, यू नीड नॉट ड्रॉ द ग्राफ. और रीजन है लीनियर इक्वेशंस मीट वाई एक्सिस एट 0 3 एंड 0 माइनस 5. लीनियर इक्वेशन 2x, दोनों लीनियर इक्वेशंस सेम है, मीट द वाई एक्सिस एट 0, 3 and 0, minus 5. पहले चेक करो इंटरसेक्टिंग लाइंस के लिए क्या कंडीशन होती है. a1 upon a2 not equal to b1 upon b2. चेक करो इसको. 2 by 1 not equal to minus 1 by minus 1 that is 1. 2 is not equal to 1. True है. तो स्टेटमेंट करेक्ट है हमारी. दिस इज रिप्रेजेंटिंग द इंटरसेक्टिंग लाइंस. अब इसको चेक करो. दिस मीट्स द वाई एक्सिस, मीट्स द गिवन इक्वेशंस एट वाई एक्सिस एट द पॉइंट 0 3 एंड 0 माइनस 5. 0 3 सेट चेक करो, सेटिस्फाई कर रहे हैं इक्वेशन को, किसी भी एक इक्वेशन को. एक्स को 0 पुट करो, वाई को 3 पुट करो, तो ये 0 माइनस 3 माइनस 5 माइनस 8 नॉट इक्वल टू 0. यहाँ पुट करके देखो, एक्स 0 y माइनस 3 माइनस 3 6 नॉट इक्वल टू 0. नहीं सेटिस्फाई कर रहा है ये वाला पॉइंट. अब ये चेक करो, 0 कौन सा, हाँ वो भी कर सकते हो आप, वैसे भी निकाल सकते हो. x 0 पुट करो, y निकाल लो, दैट्स वन एंड द सेम. यहाँ पे भी ऐसे x 0 पुट किया आपने, y क्या आ गया, माइनस 5. अब यहाँ पे x को 0 पुट किया तो अब एक भी गलत है बीच में से, तो रीजन रॉन्ग है. तो क्या ऑप्शन आएगी, एसर्शन करेक्ट है, रीजन रॉन्ग है. तो एसर्शन ट्रू, रीजन फॉल्स, सी ऑप्शन इज योर आंसर. हाँ सेम ही आएंगे ये. अब क्लियर है इसमें एसर्शन रीजनिंग वाले क्वेश्चन.
अच्छा नेक्स्ट देखो, assertion गिवन है इन द सिस्टम ऑफ इक्वेशंस, वो भी करवा रही हूँ, वो भी करवा रही। इक्वेशन है हमारे पास 2x plus 3y is equal to 7, assertion है ये, and 2ax plus a plus b into y is equal to 28 has infinite solutions, then 2a minus b is equal to 0. और रीजन है 3x माइनस 5y इज इक्वल टू 9 एंड 6x माइनस 10y इज इक्वल टू 8 हैज अ यूनिक सॉल्यूशन। पहले असर्शन देखो, इसके इनफाइनाइट सॉल्यूशंस होंगे अगर 2a माइनस b इक्वल टू 0 है। ट्रू है, कैसे? तुक्का नहीं लगाना, मुझे ये बताओ इसको चेक कैसे करोगे। कंडीशन क्या गिवन है? इनफाइनाइट सॉल्यूशन। इनफाइनाइट सॉल्यूशन क्या होता है, क्या आएगा पुट करके? हाँ, 1/a हो गया, वो बाद में लिखते हैं यहाँ। ये 1/a आ गया, ये क्या आया 28। ओके, ये 1/4 आ गया, यानी कि 1/a is equal to 3 upon a plus b is equal to 1/4. a की वैल्यू क्या आ जाएगी 4, और सेकंड क्या बना a plus b is equal to 12, a की वैल्यू कितनी है 4, 4 plus b is equal to 12, b कितना आ गया 8। अब ये क्या कंडीशन है, twice of a is equal to b, ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है, तो इज इट ट्रू और फॉल्स? बिना किए नहीं कभी भी आंसर देना, ये बार बार मैं आप लोगों को बोल रही हूँ, और जितने नंबर कम आए ना मेहुल फिर देखना, ठीक है? चलो आगे, assertion true हो गया, now check the reason, 3x minus 5y equal to 9, 6x has a unique solution, unique solution के लिए a1 upon, हाँ जी, हाँ 1/2 इक्वल टू 1/2 आ रहे, जबकि हमारे पास क्या कंडीशन होती है यूनिक सॉल्यूशन के लिए, a1 अपॉन a2 नॉट इक्वल टू b1 अपॉन b2। रीजन रॉन्ग हो गया, अब असर्शन करेक्ट है, रीजन रॉन्ग है तो असर्शन इज ट्रू बट द रीजन इज फॉल्स, ऑप्शन सी है, ठीक है? आप क्या कह रहे हो बच्चे? ए फॉल्स है, हाँ क्या कह रही है? मुझे समझ आ गई, उसने पूछा है ये भी हो सकता है कि वो एक इनमें से, मतलब जैसे assertion false है, reason true है, तो सी ऑप्शन हो गई ना, फिर वही वो बोल रहे हैं। assertion given है a two digit number when tens digit is greater than one's digit is obtained by either multiplying the sum of digits by 8. ये मैं अब इतना बड़ा लिख नहीं रही हूँ, आप साथ के साथ अपने आप लिखो। टू डिजिट नंबर है, वेयर टेंस डिजिट इज ग्रेटर देन द वंस डिजिट ऑब्टेन्ड बाय ईदर मल्टीप्लाइंग द सम ऑफ डिजिट्स बाय 8 और एडिंग एंड एडिंग 1 और बाय मल्टीप्लाइंग द डिफरेंस ऑफ द डिजिट्स बाय 13 एंड एडिंग 2 द नंबर इज 41। स्टेटमेंट समझ आई है? फिर से सुनो, अ टू डिजिट नंबर है
where tens digit is greater than ones digit. ठीक है, tens digit ones digit से बड़ा है. Tens ones digit मैंने x मान लिया, tens digit मैंने y मान लिया, नंबर क्या हो गया 10y plus x, और y जो है that is greater than x हमें given है. अब ध्यान से सुनना, a two digit number, बीच वाला पार्ट स्किप कर दिया, is obtained by either multiplying sum of digits by 8 and adding 1. And adding, and what will be that equal to? Multiplying the sum of digits by 8 and adding 1. क्या चीज ऑब्टेन हो रही है? टू डिजिट नंबर. टू डिजिट नंबर क्या है? 10y plus x. ठीक है, एक इक्वेशन आ जाएगी यहां से. सेकंड के लिए वो क्या कह रहे हैं? और बाय मल्टीप्लाइंग द डिफरेंस ऑफ डिजिट्स बाय 13. डिफरेंस ऑफ डिजिट्स को 13 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं एंड एडिंग 2. आपने स्टेटमेंट सुनी ध्यान से, 13 इंटू वाई माइनस एक्स आएगा, बिकॉज यू आर गिवन इन द स्टेटमेंट कि जो आपका टेंथ प्लेस डिजिट है दैट इज ग्रेटर देन दिस. तो नंबर इज ईदर ऑब्टेन्ड बाय दिस कंडीशन और बाय दिस कंडीशन एंड एडिंग टू. नंबर इज 41. चेक करो ये 41 है या नहीं, इज इट ट्रू? हो ही जाएगा, सब कुछ हो जाएगा, करना ना कुछ. और रीजन वो क्या कह रहे हैं? लीनियर इक्वेशन यूज्ड आर 7x प्लस 4y, 7x माइनस 2y प्लस 1 इज इक्वल टू 0. एंड 12x प्लस 23y प्लस 2 इक्वल टू 0. दिस इज माइनस. द लीनियर इक्वेशंस यूज्ड आर 7x minus 2y plus 1 equal to 0 and 12x plus 23y plus 2 equal to 0. इनको फॉर्म करो, सिंप्लीफाई करो एंड चेक इफ दीज इक्वेशंस फॉर्म्ड आर इक्वल टू दीज. उसने क्या कहा? इक्वेशंस यूज्ड आर दिस एंड दिस. सेवन एक्स माइनस टू वाई प्लस वन आ रही है पहली इक्वेशन. ही इज राइट. इसको सिंप्लीफाई करो, टेन वाई प्लस एक्स, एट एक्स प्लस एट वाई प्लस वन. सारी टर्म्स एक तरफ ले जाएं अगर हम, तो सेवन एक्स माइनस टू वाई प्लस वन इक्वल टू जीरो. अब इसको सिंप्लीफाई करो, टेन वाई प्लस एक्स, ये होएगी वाला नहीं करना अमृत, करके देखना है. बार बार एक ही चीज मैं बोल रही हूँ आप लोगों को. ये हो गया 14x माइनस 3y हाँ जी नहीं बेटे, मैं इन दोनों को इधर लेके गई हूँ. मैंने जीरो इज इक्वल टू पहले ये ऑब्टेन करके फिर उनको इंटरचेंज करके लिख दिया. इसमें मैं 13 को इधर लेके गई, तो वो 14x माइनस 3y माइनस 2 इक्वल टू 0. अब देखो फर्स्ट वाली इक्वेशन मैच कर रही है बट सेकंड वाली मैच नहीं कर रही, तो बिना सॉल्व किए आंसर नहीं देना. ठीक है, बुक वाले बोर्ड वाले इससे भी चलाक है. हां जी, तो अब इसमें आपका assertion true है, reason false है, तो option C will be your answer. चलो अब बाकी इसी type के questions हैं, will you be able to do? Yes. अब case study करवा रही हूँ, कल करवा दूँ, अब क्या कराऊँ? Okay. सारे वन वन के हैं, ही इज राइट. कुछ भी आ सकते हैं.
पॉइंट ऑफ द फॉर्म ए कॉमा ए ऑलवेज लाई ऑन द लाइन वाई इक्वल टू माइनस एक्स, एक्स इज इक्वल टू माइनस वाई, एक्स इक्वल टू वाई और एक्स इज इक्वल टू टू वाई. पॉइंट ए कॉमा ए लाइज ऑन द फॉर्म टाइप ऑफ लाइन कौन सी फॉर्म पे लाई करता है. ए कॉमा ए को पुट कर लो, किसको सेटिस्फाई कर रहे एक्स कॉमा कहाँ है, एक्स इज इक्वल टू वाई को सेटिस्फाई कर रहे हैं, तो ऑप्शन सी विल बी योर आंसर. बस चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है. पॉइंट सेवन कॉमा टू एंड माइनस वन कॉमा जीरो लाइज ऑन अ लाइन सेवन बाय माइनस थ्री एक्स माइनस सेवन, सेवन वाई इज इक्वल टू. हाँ जी बिल्कुल पुट करके देखेंगे और दोनों सेटिस्फाई होने चाहिए, ये ध्यान रखना. ये नहीं कि एक हो रहा है तो दूसरा भी हो रहा होगा. y is equal to 7x plus 7. कर तो सब कुछ ही लेंगे, पहले एरिया रिलेटेड टू सर्कल छोड़ दो, अब ये भी छोड़ दो. आंसर दो मुझे जल्दी से, गिव मी द आंसर. आपने मुझे इंस्टेंट कहा कि मैम ये चैप्टर कर लो, तो आई हैवंट गॉन थ्रू कि इसमें से कौन सी डिफरेंट टाइप्स हैं. मेरे सामने जो आ रहा है मैं अकॉर्डिंगली आई एम गोइंग. आंसर बताओ इसका जल्दी से. हाँ जी दोनों साइमल्टेनियसली सेटिस्फाई करने चाहिए. ऑप्शन ए सेटिस्फाई हो रही है, बी नो वाले कौन है बी के लिए, मेहुल हाँ क्यों नहीं हो रहा पुट किए, वाई को जीरो पुट करने है, एक्स को माइनस वन पुट करने है, बिना किए सीधा ही नहीं हो रहा जी, उल्टा डाल दिया ना, वो यही चीज कंफ्यूज करती है आप लोगों को. ध्यान रखना है एक्स में फर्स्ट वाला वाई में सेकंड वाला डालना है, तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है. अच्छा जी अब तो आपने बहुत कुछ कहा होगा. अच्छा इसी में क्वेश्चंस आपके इस तरीके से भी आ सकते हैं कि जैसे आपको सॉल्व करना है गिवन सिस्टम ऑफ इक्वेशंस को, उसके बाद नीचे उन्होंने कुछ भी दे दिया कि फाइंड द वैल्यू ऑफ एक्स प्लस वाई या फाइंड द वैल्यू ऑफ टेन एक्स माइनस वाई, तो जो आपकी सॉल्यूशंस आ रही होंगी एक्स और वाई वाली वैल्यूज वो आपने यहाँ पे पुट करके आंसर देना होगा. कहाँ वो इसके लिए एक तो मतलब सैंपल पेपर उन्होंने दिया हुआ है, जब रिवीजन हो जाएगी देन आई विल सेंड दिस ओएमआर शीट. अच्छा इफ आई एम गिवन एन इक्वेशन ऑफ द फॉर्म ए वन एक्स प्लस बी वन वाई प्लस सी इक्वल टू जीरो, देन ए वन व्हाट कैन यू से अबाउट ए वन बी वन एंड सी वन, what type of numbers are these, are these real numbers, are these natural numbers, are these whole numbers or are these irrational numbers. nahi all above nahi hai, real real mein all numbers aa jate hain aapke, are a1 b1 c1 are option 1 hai real number, b hai natural number, c hai इंटीजर्स. क्यों तुमने थर्ड चैप्टर किया है बुक में से, वहां पे आई थिंक देयर वाज अ स्टेटमेंट ऑफ दिस काइंड 1.1x काइंड ऑफ, मेरे को अब एग्जैक्टली वैल्यू याद नहीं है बट डेसिमल्स में देयर वाज वन स्टेटमेंट, तो इट मींस वो स्टेटमेंट गलत थी. यहाँ पे रूट वाले भी सम्स आपने किए हुए हैं, तो रैशनल भी है, इरेशनल भी है, डेसिमल भी है, नेचुरल भी है, होल भी है, इंटीजर्स भी है, तो इट मींस
ये सब किस में कवर हो रहे हैं? रियल नंबर, तो रियल नंबर विल बी योर आंसर. ठीक है, कल इसके और थोड़े से टिपिकल क्वेश्चंस आई विल ब्रिंग. कौन से वर्ड प्रॉब्लम? ओके, एज द बेल हैज गॉन बच्चे, आई एम एंडिंग द मीटिंग. टुमारो वी विल कंटिन्यू विद दिस चैप्टर. थैंक यू, हैव अ